नमस्ते मित्रों, अपनी क्लासेस में आपका स्वागत है। हर विषय पर गहराई से अध्ययन करने के लिए चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और वीडियो के अंत तक जुड़े रहें। धन्यवाद। नमस्कार मित्रों, अपनी आयुर्वेद क्लासेज में आप सबका स्वागत है। आज हम औसत द्रव्य परिचय के अंतर्गत पुष्कर मूल जो औषधीय पौधा है उसके बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने एक एक करके औषधीय पौधों के बारे में देखा था। तो पुष्कर मूल जो पेड़ का नाम है, इसका जो लैटिन नेम है इसका इनुला रेसमोसा बोलते हैं इसको। आयुर्वेद रूप से ये बहुत ही अत्यंत उपयोगी जड़ी बूटी है। इसका उपयोग हृदय रोगों, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, खांसी व श्वसन रोगों के उपचार में किया जाता है। इसका वानस्पतिक नाम इनुला रेसमोसा है और इसके पर्यायवाची हैं ये इनुला रोइलियाना, जिसको सीबी क्लार्क के नाम से जाना जा सकता है। जो इसकी फैमिली है ये एस्टेरेसी फैमिली से भृंगराज कुल से संबंधित पेड़ है। अभी हम इसके संस्कृत में इसके पर्याय हैं पुष्कर मूल, पुष्कर जटा, पद्म पत्तर, कश्मीर, ये इसको बोला जाता है। और हिंदी में इसको पुष्कर मूल, पोकर मूल एंड पोखर मूल इसके नाम से जानते हैं। कश्मीर में पोस्कर, बंगाली, गुजराती, मलयालम, कन्नड़ में इसको पुष्कर मूल और अरबी में रसन, तो इस नामों से इसको जाना जाता है। संस्कृत में पर्यायवाची हमने इसके बताए पद्म पत्तर, इसमें इसके पत्ते कमल के समान होते हैं। कश्मीरा, कश्मीर में प्रचुर मात्रा में मिलता है इसलिए इसको कश्मीरा बोला जाता है। कुष्ठ भेदा, इट मीन्स जड़ी बूटी इसकी कुष्ठ होती है। और ये पोस्कर, चिरम, जिहिम, तीर्थ, धीरा, पद्मा, ब्रह्म तीर्थ, मूलम, वात, हवा, फला, पत्रक, वीरम, सब सारी सुगंधी कम से मिलता जुलता है, इसलिए इसको ये सब नामों से पुकारा जाता है। चरक ने इसको स्वासार में रखा है और हिका निग्रहण में बताया है। सुश्रुत ने इसको फल वर्ग में। अभी इसकी जो ये पहाड़ियों में इसकी खेती की जाती है। इसका तना होता है ये 30 से 150 सेंटीमीटर ऊंचा होता है। खुरदरा और नालीदार पेड़ होता है। पत्ती इसकी चमड़े जैसी, ऊपर से खुरदरी, नीचे से घनी रोएदार, जो आपको दिखाई दे रही है पत्तियाँ, और शंकुआकार होती हैं। पुष्करम है ये कई बहुत बड़े भारी सहपत्तर, चौड़े, शीर्ष त्रिकोणीय, भीतरी सहपत्तर रेखीय और तीखे होते हैं। इसका जो उपयोगी भाग है ये इसका हम जड़ ही यूज में लेते हैं। इनका अब प्रमुख रासायनिक संगठन के अंतर्गत इसमें जो दिए हुए हैं इनोनोल, एलांटोडिन, ये सब इसके केमिकल कंपोजिशन हैं। अब हम जानेंगे गुण। तो गुण बहुत ही इम्पोर्टेंट है अपने लिए। इसमें इसका रस स्वाद होता है तिक्त एंड कटु। इसका गुण होता है वो लघु यानी हल्कापन एंड तीक्ष्ण भेदने वाला। और वीर्य होता है ये उष्ण होता है। विपाक होता है ये कटु। और ये जवरनाशक, सामक, विषाणुरोधी, यकृत रक्षक, दमारोधी, कवकरोधी, इन सब बीमारियों में इसका औषधि के रूप में यूज किया जाता है। और इसका त्रिदोष पे जो प्रभाव पड़ता है वो बताया है कि ये दोष प्रभाव वात कफ सामक बताया है इसको। और इसका प्रयोज्य अंग हमने बता दिया आपको। मूल होता है इसकी मात्रा 300 mg से 1.5 ग्राम तक हम इसकी मात्रा ले सकते हैं। इसके योग से बनने वाली जो औषधियाँ हैं, पुष्कर मूल चूर्ण, पुष्कर आदि चूर्ण, पुष्कर मूल हिंगुल, तो ये सब इस पुष्कर मूल से बनने वाली औषधियाँ। जो पेड़ है आपको दिखाई दे रहा है, इसके फूल के बारे में बताया हमने। इसके जो लैटिन नेम है
इसके पर्याय हैं इनुला रेसमोसा नाम से इसको जानते हैं। अब हम एक बार इसको संक्षिप्त में जानेंगे। ये फैमिली कंपोजिट फैमिली से है। लैटिन नेम है इनुला रेसमोसा। पर्याय हमने बताए पद्मपत्र, कुष्ठभेद, ये 5 फुट का सूप होता है। केमिकल कंपोजिशन इनुलिन एंड एलांटोलैक्टन, ये इसके केमिकल है। गुण रस विपाक, यानी गुण है लघु तीक्ष्ण, रस है तिक्त कटु, विपाक कटु। वीर्यभूषण, ये हिका का श्वास अरुचि पार्श्व शूलहर, इनमें यूज होता है। प्रयोज्य अंग है इसका जड़ मूल, 1 ग्राम इसकी यूज। और जो हमने इसके लिए बताए थे आपको पुष्कर आदि चूर्ण, पुष्कर मूल, हिंगुल, पुष्कर मूलादि चूर्ण, ये सब इससे बनने वाली औषधियाँ हैं। तो हमने जाना पुष्कर मूल इनोला रेसमोसा औषधीय पौधे के बारे में। धन्यवाद।